हेल्थ टिप्स का वीडियो देखने के लिए हेल्थ टिप्स चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हेल्थ टिप्स का वीडियो आज तक सबसे पहले हमारे चैनल पर पहुंच सके। दशमूल त्रिदोषनाशक श्वास, दमा, खांसी, सिर में दर्द, सूजन, बुखार, पैसले का दर्द, अरुचि, भोजन का मन न करना और अखारा, पेट में गैस को दूर करता है। स्त्रियों के पीड़ित काल में यह बहुत उपयोगी है। अंडकोश की सूजन 14 से 28 मिली दशमूल के काढ़े को 7 से 14 मिलीलीटर एरंड के तेल में मिलाकर रोजाना सुबह सेवन करने से अंडकोश की सूजन कम हो जाती है। 2. दांत मजबूत करना, सरसों के तेल में दशमूल काढ़ा डालकर आग पर पकड़ सरा गाढ़ा हो जाने पर इससे दांत और मसूड़ों पर मलने से मसूड़े मजबूत होते हैं। 3. गर्भवती महिला का बुखार, दशमूल के गर्म काढ़े में शुद्ध घी को मिलाकर सेवन करने से गर्भवती महिला का प्रसूति ज्वर चला जाता है। 4. बहरापन, दशमूल काढ़े को तेल में पकाकर ठंडा कर लें, फिर इस तेल को चम्मच में लेकर गुनगुना करके 2 से 2 बूंद करके दोनों कानों में डालने से बहरापन दूर होता है। 5. कमरबंद, 14 से 28 मिलीलीटर दशमूल काढ़े को 7 से 14 मिलीलीटर एरंड के तेल के साथ मिलाकर दिन में 3 बार सेवन करने से कमर दर्द से आराम मिलता है। 6. कनफेट, फिटकरी, माजूफल, पलाश, पापड़ी और मुर्दा संग को एक साथ लेकर खिरनी के रुपए में मिलाकर कनफेट पर लगाने से आराम आता है। 7. जनेऊ, हार्पिस रोग, दशमूल 40 रुपए से 90 ग्राम रोजाना 4 बार प्रयोग में लाने से जनेऊ रोग में लाभ मिलता है। 8. सभी प्रकार के दर्द होने पर दशमूल, बेल, शेउल, गम्हरी, पाडल, आलू, सरेवन, पीठवन, बड़ी कटरी, छोटी कटरी और गिलोय को पकाकर के काढ़ा जल दें, फिर इसमें जवाखार और सिंधानक सहित खाने से दिल के दर्द को दूर करें। हृदय शूल, श्वास, दमक, खांसी, हिचकी और पेट में गैस के गोले आदि रोग समाप्त होते हैं। 9. पेट में दर्द, दशमूल, बेल, शेउल, खम्भारी, पाडल, आलू, सरेवन, पीठवन, बड़ी कटरी, छोटी कटरी और गिलोय को पीसकर काढ़ा बनाकर गाय के पेशाब में मिलाकर पीने से पित्तोदर यानी पित्त के कारण होने के पेट में दर्द में राहत मिलती है। 10. गठिया रोग, घुटने के दर्द में एरंड के तेल को दशमूल का खाया के साथ सेवन करना चाहिए, इससे रोगी को तुरंत फायदा मिलता है। 11. पीलिया का रोग, दशमूल का खाया का 1 कप रुपए में आधा चम्मच सूंठ और 2 चम्मच शहद मिलाकर सुबह 8 से 10 दिन तक सेवन करने से पीलिया का रोग दूर हो जाता है। 12. शरीर का सुन्न पड़ जाना, दशमूल के काढ़े में पुष्कर की जड़ को मिलाकर पीने से शरीर का सुन्न होना दूर जाता है। 13. सिर का दर्द, दशमूल के काढ़े में घी और सैंधानक को मिलाकर सूंघने से सिर दर्द के अलावा आधे सिर का दर्द भी खत्म हो जाता है। 14. जीनोड्रिप, लिंग उत्तेजित होने पर 10 से 100 ग्राम दशमूल का रुपए दिन में 4 बार 6 से 6 घंटे पर सेवन करने से लिंग उत्तेजना होने का रोग दूर हो जाता है। 15. शूल, सूजन, कजवर, दशमूल और सोंठ का काढ़ा बनाकर पीने से सूजन के बुखार में लाभ होता है। शहद सहित रोजाना सुबह सुबह रोगी को पिलाने से सूजन के बुखार, प्रसूति बुखार, सन्निपात ज्वर और कई प्रकार के वात रोगों में लाभ होता है। 16. सन्निपात ज्वर, दशमूल, बेल, शेउल, खम्हरी, पाटल, आलू, सरेवन, पीठवन, बड़ी कटरी, छोटी कटरी और गिलोय के काढ़े में छोटी पीपल का चूर्ण मिलाकर रोगी को पिलाने से नींद, तंद्रा अर्थात अनिद्रा, खांसी, श्वास, दमक, कंठ अवरोध, गले की खराबी, हृदयावरोध, हृदय का रोग, पैसलियों का दर्द और वात, पित्त और कफ दूर होता है। साथ ही साथ सन्निपात भू नष्ट हो जाता है। दशमूल, बेल, शेउल, खम्हरी, पाटल, आलू, सरेवन, पीठवन, बड़ी कटरी, छोटी कटरी और गिलोय के काढ़े में समान ही अदरक का रुपए, कायहल, पोकर मूल, सोंठ, काली मिर्च, काकरा सिंगी, पीपल, जवासा पिलाने से सन्निपात भू से पीड़ित रोगी को छुटकारा मिलता है। दशमूल, बेल, शेउल, खम्हरी, पाताल, आलू, सरेवन, पीठवन, बड़ी कटरी, छोटी कटरी और गिलोय और कचूर, काकरा सिंगी, पोकरुल, धामासा, भनरगी, कुंडे के बस, पट्टोल के पत्ते और कुटकी आदि के साथ कई अन्य गीतों को प्रस्तुत किया गया है। इस बने काढ़े को पीने से त्रिदोष बुखार, खांसी, नींद आना, प्रलाप, दाह, जलन और अरुचि, भूख न लगना के रोग समाप्त हो जाते हैं।
दशमूल, बेल, शेउल, खमहरी, पाटल, अरलू, सरीवन, पीठवन, बड़ी कटरी, छोटी कटेरी और गिलोय, त्रिकुटा, सोंठ, भारंगी और गिलोय को मिलाकर काढ़ा बना लें। इस बने का सेवन करने से सन्निपात बुखार में लाभ होता है। वात पित्त का बुखार बेल, शेउल, खम्हारी, पाटल, अरलू, सरीवन, पीठवन, बड़ी कटेरी, छोटी कटेरी और गिलोय और अड्डूसे के काढ़े में शहद मिलाकर रोगी को पिलाने से कफ के बुखार में लाभ मिलता है। हेल्थ टिप्स का वीडियो अगर अच्छा लगा है तो इसी तरह का वीडियो देखने के लिए आप हमारा चैनल हेल्थ टिप्स सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलेंगे किसी नया टॉपिक पर। देखते रहिए हेल्थ टिप्स चैनल।